गुड मॉर्निंग बेंगलुरु। तो आज का वेदर कुछ इस तरह है। बारिश हुई थी सुबह में और मौसम ठंडी है। और मैं यहाँ किचन में आ गई हूँ बेबी के लिए ऑमलेट बनाने के लिए। ऑमलेट ठंडी में ऑमलेट का मज़ा ही कुछ और है। तो मैंने इसमें पेपर और सॉल्ट डाला है। एक सिंपल सा ऑमलेट बनाती हूँ, उसके लिए कुछ ज़्यादा तामझाम नहीं है। आई नो बहुत लोग ठंड में ऑमलेट इन्जॉय करते हो। क्या आप भी उनमें से एक हो? तो मुझे कमेंट करके बताओ आप लोगों को ठंड में ऑमलेट कैसी लगती है। सिंस आई एम वर्किंग फ्रॉम होम तो एक फ्लेक्सिबिलिटी है, पर मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। तो अभी मैं ऑमलेट खिलाने के बाद उसको अपना काम स्टार्ट करूँगी। ये मेरा सिंपल सा ब्रेकफास्ट रेडी है और ये रहा मेरा मॉर्निंग रूटीन। आज के लिए बस इतना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Have a great day. Bye bye. Take care. Love you all.